भगवान का बनाया हुआ चीज़ भगवान ही जाने कि उसने इस दुनिया को कितने अच्छे तरीके से बनाया है, इतना खूबसूरत बनाया है कि कहीं पे ज़मीन के नीचे पानी नहीं मिलता। उसके लिए ट्यूबवेल वगैरह लगाते हैं, बहुत सारा अलग अलग टाइप का बोरवेल होते हैं, वो लगा के ज़मीन के नीचे से मतलब 100 फीट 200 फीट 500 फीट डाल के उसके बाद पानी निकालना पड़ता है। और कहीं पे देखिए ऊपर से पानी आता है। ये बोलते हैं ना, उसकी कला वही जाने, क्योंकि ये उसी का किया दिया है ना। कहीं ज़मीन के नीचे पानी मिलता है तो कहीं ज़मीन के ऊपर पानी मिलता है। इतना खूबसूरत लग रहा है। और मतलब बेसिकली मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है कि दुनिया में अगर सबसे मीठा साउंड अगर कोई चीज़ का होता है ना, वो होता है पानी का। इतना बारीक ये साउंड है, सुन रहे हैं आप? मतलब आप 1-2 घंटे कंटिन्यू चारों तरफ का साउंड बंद करके सिर्फ ये साउंड को सुनो, आप अंदर से मतलब आपको बोलते हैं इनर सोल जो है ना फुलफिल हो जाएगा खुशी से। ये साउंड देखिए आप।